factors and multiples. So children, here in this video we will see what are factors. Multiples we will see in another video. Okay, so factors, here the definition has been written, when two or more numbers are multiplied, jab two ya two se zyada numbers multiply hote hain, each of the number is called the factors of the product. Means for example, when we multiply two numbers, suppose we are multiplying 2 into 3, so 2 3 is 6, 2 3 is 6, so 6 is a product, as it is written, called the factor of the product. So product is 6, but the factors are 2 and 3. Factors kya hain? Factors hai 2 or 3, because when we multiply 2 and 3, we get the product 6. So we can say that 2 and 3 is the product of 6. ये जो 2 और 3 है वो 6 का factor है. Okay, 2 और 3 6 के factor है, because as it is written, when 2 or more number are multiplied, means when 2 numbers are multiplied, each of the number means 2 and each of the number means 3. So 2 and 3 is a factor of 6. And in another way we can understand that when a number is divisible by any other number, or we can say when a number is completely divide the another number, like when we divide 6 by 2, so the answer will be 3, remainder is 0, remainder 0 aa gaya hai. Means we can say that 6 is completely divisible by 2, 6 jo hai wo 2 se completely divisible ho gaya hai. So in that case we can say 2 is a factor of 6, and when we divide 6 by 3, jab hum 6 ko 3 se divide karenge, then again 3 2s are 6, remainder is 0. So jab remainder 0 aayega, hum isko ye kehte hain ki ye completely divisible ho gaya. Okay, agar remainder kuch aa jaye, suppose hum yahan pe multiply kar rahe hain 6 ko 4 se. Okay, so 4 1s are 4, 2 remainder. So 4 जो है 6 को completely divide नहीं कर पाया. Why? क्योंकि 4 की table में 6 नहीं आता है. So 4 is not a factor of 6. 4 6 का factor नहीं है, but 2 6 का factor है, 3 6 का factor है, क्योंकि 2 की table में 6 आता है और 3 की table में 6 आता है. Okay, so आप ऐसे भी समझ सकते हैं, जब हम दो number को multiply किए तो ये दोनों number इस number के factor है, और we can say कि 2 की टेबल में 6 आता है, सो 2 6 का फैक्टर है, 3 की टेबल में 6 आता है तो 3 भी 6 का फैक्टर है, 1 भी 6 का फैक्टर है क्योंकि 1 की टेबल में भी 6 आता है, एंड 6 इज आल्सो अ फैक्टर ऑफ 6 बिकॉज़ 6 की टेबल में भी 6 आता है. ओके, सो आप किसी भी लैंग्वेज में किसी भी अलग तरीके से आप समझ सकते हैं, बट द थिंग इज सेम. ओके, नाउ सम फैक्ट्स आर हियर. रिमेंबर, 1 इज फैक्टर ऑफ एवरी नंबर. A, 1 is a factor of every number, means 1 सभी का factor होता है, जितने भी numbers होते हैं उनका factors 1 होगा. Why? Because in the table of 1 all numbers are coming, जैसे 1 का table है, 1 1 is a 1, 1 2 is a 2, 1 3 is a 3, ऐसे ही आप आगे बढ़ जाइए. Means हम ये कह सकते हैं कि 1 की table ऐसी है जिसमें सारे numbers आते हैं, so 1 जो है वो सभी number का factor है. Okay, एवरी नंबर इज अ फैक्टर ऑफ इट सेल्फ, मीन्स जो भी नंबर दिया जाए वो नंबर खुद उस नंबर का फैक्टर होता है. बिकॉज जैसे 6 का फैक्टर, 6 का फैक्टर खुद 6 होगा. फॉर एग्जाम्पल हियर 6 का फैक्टर क्या होगा, 6 के फैक्टर 1 होंगे क्योंकि 6 1 की टेबल में आता है, 6 2 की टेबल में भी आता है, 6 3 की टेबल में है, और 6 6 की टेबल में है. तो ये सारे नंबर्स इसके फैक्टर हैं. ओके, आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि 6 किसकी टेबल में आ रहा है, 6 1 की टेबल में, 2 की टेबल में, 3 की टेबल में और 6 के टेबल में. सो दीज नंबर्स आर द फैक्टर्स ऑफ 6, 1 2 3 एंड 6 इज द फैक्टर ऑफ 6. सो हियर वी कैन से दैट 1 इज द फैक्टर ऑफ एवरी नंबर, 1 सभी का फैक्टर होगा, एंड एवरी नंबर इज द फैक्टर ऑफ इटसेल्फ. नाउ आई एम टेकिंग द अनदर एग्जांपल, सपोज आई हैव टेकन 8. So what are the factors of 8? 1, because 8 comes in the table of 1, 2 ki table mein bhi 8 aayega, 4 and 8. So here as you can see that 1 is a factor of every number, and itself matlab khud ki table mein.
एट एट की टेबल में आएगा, सिक्स सिक्स की टेबल में आएगा. ओके, सो एवरी नंबर इज अ फैक्टर ऑफ इटसेल्फ. नाउ सी, फैक्टर्स ऑफ अ नंबर आर लेस देन और इक्वल द नंबर, इक्वल टू द नंबर. फैक्टर्स ऑफ अ नंबर आर लेस देन, किसी भी नंबर के फैक्टर्स या तो उससे लेस देन होंगे. एज यू कैन सी द फैक्टर्स ऑफ एट आर लेस देन एट, वन टू फोर इज लेस देन एट, और इक्वल टू द नंबर या इक्वल होंगे. जैसे एट का फैक्टर एट होगा तो वो इक्वल है, सिक्स के फैक्टर सिक्स होंगे तो वो इक्वल है. आई एम टेकिंग वन मोर एग्जाम्पल, सी ट्वेंटी. सो वॉट आर द फैक्टर्स ऑफ ट्वेंटी, ट्वेंटी के फैक्टर्स वन टू फोर फाइव टेन एंड ट्वेंटी. सो दीज आर द फैक्टर्स ऑफ ट्वेंटी. ट्वेंटी इन नंबर्स की टेबल में आता है. सो ट्वेंटी के फैक्टर्स या तो ट्वेंटी से लेस होंगे, एज यू कैन सी दीज फैक्टर्स आर लेस देन ट्वेंटी, और इट कैन बी इक्वल टू ट्वेंटी. सो वी कैन से डेट द फैक्टर्स ऑफ अ नंबर आर लेस देन और इक्वल टू द नंबर, या तो लेस देन होंगे या इक्वल होंगे. ओके, नाउ लेट अस फाइंड द फैक्टर्स ऑफ 25. नाउ यू ऑल नो व्हाट आर फैक्टर्स. फैक्टर्स क्या होते हैं ये अब आप समझ गए हैं, बट फैक्टर्स फाइंड आउट कैसे करते हैं अब हम इस अब ये देखेंगे. सो 25 का फैक्टर, सो फर्स्ट राइट हियर 25. 25 इज इक्वल टू, 25 किसकी टेबल में आता है. सबसे पहले आप 1 से स्टार्ट करेंगे बिकॉज 1 इज द फैक्टर ऑफ एवरी नंबर. ओके, सो ऑलवेज स्टार्ट विथ 1. 25 वन की टेबल में आएगा हाउ मेनी टाइम्स, 25. ओके, किसी भी नंबर की टेबल में वो नंबर उतने ही टाइम्स आता है. जैसे 1 की टेबल में 4 कितने टाइम्स आएगा, 4 टाइम्स आएगा. 10 कितने टाइम्स आएगा, 10 टाइम्स आएगा. सेम वे 1 की टेबल में 25 टाइम्स आएगा. ओके, देन आफ्टर दैट 5 इज़ 25. ओके, एंड दैट्स इट. 25 और किसी टेबल में नहीं आता. और आप ऐसे भी देख सकते हैं जब फैक्टर्स रिपीट हो रहे हैं, मीन्स 5 यहाँ भी है 5 यहाँ भी है, इट मीन्स अब ये इसी की टेबल में आएगा. ओके, और खुद 25 अपनी टेबल में आएगा. तो जब यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ 25 लिखा हुआ है तो आप उसको दोबारा नहीं लिखेंगे. मीन्स आप ऐसे नहीं लिखेंगे कि 25 मल्टीप्लाई बाई 1 इज इक्वल टू 25. देर इज नो नीड टू बिकॉज वी हैव ऑलरेडी रिटन हियर 125 द 25 या 25 1 द 25, बोथ आर सेम. सो डोंट राइट इट, आप इसको नहीं लिखेंगे. ओके, सो नाउ राइट द आंसर. फैक्टर्स ऑफ 25 आर, नाउ स्टार्टिंग फ्रॉम 1 से आप स्टार्ट करिए, आर 1 5. ओके, 1 5 देन हियर 25. सो दीज आर द फैक्टर्स ऑफ 25. एज 5 इज रिटन 2 टाइम्स सो डोंट रिपीट हियर. आपको 5 रिपीट नहीं करना है. फैक्टर्स हम बताते हैं 1 5 5 25, बस 5 5 2 टाइम्स हो जाएगा, सो स्किप इट. नाउ चिल्ड्रन, आई हैव टेकन वन मोर एग्जाम्पल, फैक्टर्स ऑफ 72. सो द फैक्टर्स ऑफ 72 विल बी, ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम 1. सो 1 की टेबल में 72 टाइम्स 72 आएगा. मींस आपको वही सोचना है कि किन दो नंबर्स को हम मल्टीप्लाई करें कि 72 आ जाए. ओके, सो 2 की टेबल में भी 72 आएगा बिकॉज 72 इज द इवन नंबर. सो 2 की टेबल में 72 आएगा. 2 की टेबल में 72 36 टाइम्स आएगा. ओके, आप डिवाइड करके देख सकते हैं. जैसे अगर आपको ये नहीं पता है क्योंकि आपने सिर्फ 2 टेंस 20 तक ही लर्न किया है, सो इफ़ यू डोंट नो हाउ मेनी टाइम्स विल 72 कम इन द टेबल ऑफ 2, यू कैन डिवाइड. आप ये रफ में करेंगे, आई एम डूइंग इट हियर बट यू हैव टू डू इट इन रफ, कि 2 की टेबल में 72 कितने टाइम्स आएगा, आप डिवाइड कर लीजिए. 2 3 ज़ा 6, 1 लेफ्ट 12 हो गया, देन 2 6 ज़ा 12. ओके, सो व्हाट इज द आंसर, 36. ओके, सो 2 की टेबल में 36 टाइम्स 72, देन 3 की टेबल में 24 टाइम्स, 4 की टेबल में 18 टाइम्स, देन 6 की टेबल में 12 टाइम्स, 8 की टेबल में 9 टाइम्स. नाउ व्हाट आर द फैक्टर्स, द फैक्टर्स आर दीज टू लाइन, मींस 1 2 3 4 6 8, देन फ्रॉम हियर
पहले आप यहाँ से आइए, 1, 2, 3, 4, 6, 8, देन इंक्रीजिंग ऑर्डर 9, 12, 18, 24, 36 एंड 72 आर द फैक्टर्स ऑफ 72. सो यू कैन राइट द आंसर्स. फैक्टर्स ऑफ 72 आर, सो नाउ दीज आंसर्स.